Hare Krishna. So we are on chapter 10, and today we'll be covering the first section of chapter 10, which is Krishna, the unknowable, the source of all. Verse number 1 to 7. And now, what I was saying is that Krishna so far has spoken that he is the cause of everything. In chapter 7, we saw, and also in chapter 9, we saw that he described that how he is essence of everything. Now, here in this chapter, Krishna will describe that he is best of everything. And although the 9th chapter was the most confidential knowledge, right? Krishna, in the first verse, says that he wants to share something more. Huya. So who will recite this Sanskrit verse? Sanskrit verse, someone will have to recite. Samiji, I will try. Shri Bhagwan Vachah Bhavya Yeva Mahabhavo Shrinu Ma Param Vacha Yatate Ham Priya Maya Maya Val Vakshami Heta Ka Kamya Kam Kamaya. Right. Shri Bhagwan Vachah Bhuya Eva Mahabhavo. So Bhuya means again. He says, I'll share something with you again. Mahabhao, he would always call Arjuna as Mahabhao, right? Best of people, right? Mahabhao, oh mighty armed Arjuna. Now, do you remember the word Shrinu? This word came the first verse of 7th chapter. Tat Shrinu, right? Again, Krishna is saying, Shrinu me paramam vacha. Now, listen my paramam vacha, means my supreme instructions. Yatte ham priyamanai. I am sharing these with you because you are very dear to me. Priya manaya. Yeah, you are very dear to me. Vakshyami hita kamayaya. Why am I sharing these with you? Because these will be for your benefit. Kamayaya, kamayaya, hita, hita. Aapke hit ke liye main kuch kar raha hu, kehte hai na aap log. So it is similar. Aapke hit ke liye. Vakshyami hita kamayaya. The Supreme Personality of Godhead said, listen again, Bhuya, O mighty armed Arjuna, because you are my dear friend, for your benefit I shall speak to you further, giving knowledge that is better than what I have already explained. Right? Here, Krishna in the 9th chapter glorified and said that this is Bhuya Tama. And here he's saying it is paramam, right? It's even more transcendental, right? So these words are very important. Krishna will continue talking about the deepest subject matter of Bhagavad Gita until the verse 11 of this chapter, right? This knowledge is very important for all of us. Why? Because more we know about Krishna, more we will be attached to him, right? Prabhupada, has someone read the purport of this verse? Right. So, in the purport, Prabhupada is highlighting the same thing, right? That
we should try to hear about Krishna in association of devotees, right? Because only when we hear about Krishna in association of devotees, we will get more attached to Krishna, right? And here, why did Krishna choose Arjuna? We have, you know, shared and discussed that a lot, that Krishna specifically says that I'm sharing this science with you because you are my dear friend, right? In 4.3, he says, right, that you are my dear friend. That is why I'm sharing. And here again, he highlights that. Why am I sharing it with you? Because you are my Priya Manaya. You are my dear friend. That is why I'm sharing this with you, right? For your benefit. So these verses, you know, from 9th to 10th chapter, these are primarily, you know, known as essence of Bhagavad Gita because they are for devotees to relish, right? So, for example, if you know that, you know, you may have a good friend of yours, but when you know that your friend has so many good qualities, you know, you tend to get more attached to him or her, right? Similarly, for devotees, more we know about Krishna, more we become attached to him, right? That is why Arjuna also said, Krishna, I want to know more and more about you, right? He will say that in this chapter. And thereafter, Krishna will describe his opulences. Now, he says that the things which I am going to describe you, they are confidential and they are not known to everyone, right? So in the second verse, he says, neither the host of demigods nor the great sages know my origin or opulences. For in every respect, I am the source of the demigods and sages. Arpitaban, who is this? What is he doing? Brahmadev hai. What is he doing? He is bowing in front of Krishna Bhagwan. And do you know when did he bow in front of Krishna? Did he know in Vraj pastimes? हाँ आपने बताया था ये स्टोरी क्या स्टोरी है वो याद आ रहा है इस देख के नहीं मुझे एग्जैक्ट स्टोरी तो अभी फिलहाल याद नहीं आ रहा ये पिक्चर में क्या देख रही हैं he is bowing in front of Krishna Bhagwan ना मतलब पिक्चर चेंज हो गई अब तो सॉरी सॉरी एक सेकंड ना सुमित भाई एक सेकंड अदिति का भी गुजराती क्लास है एक ही सेकंड ना ये तो भगवान बांट रहे हैं सब में प्रसाद या ही शेयरिंग हिज फूड राइट उनके सखा के साथ राइट और आप जब भोग लगाती हैं आप कैसे लगाती हैं बिल्कुल तरीके से आके साफ सफाई आराम से पहले भगवान खाते हैं है ना हाँ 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 और यहाँ पर क्या चल रहा है शेयरिंग चल रही है अब याद आया कहानी नहीं मुझे ब्रह्मदेव का अभी भी याद नहीं आ रहा हा? ब्रह्मा ने सोचा कि जो मेरा बॉस है वो तो बहुत एटिकेट्स में रहते हैं और बहुत यश में रहते हैं और उनकी वर्शिप तो ऑन रेवरेंस में होती है मेरे महाविष्णु हैं गर्भोदक्ष विष्णु शिरोदक्ष विष्णु इन सबको जानता हूँ इनको तो अप्रोच करना भी बड़ा मुश्किल है और वैसे तो कृष्ण भगवान भगवान थे लेकिन ये क्या हो रहा है ये तो लोग अपना झूठा उनको खिला रहे हैं और वो अपना झूठा अपने हाथ से खिला रहे हैं क्या चल रहा है तो ही गॉट कंफ्यूज एंड ही गॉट बिवल्डर्ड तो प्रभुपाद परपोर्ट में ये हाईलाइट करते हैं पढ़िए क्या लिखा है No one can understand with my supreme God comes to the earth as an ordinary human being and executes such a wonderful uncommon activities one should know then that scholarship is not the qualification necessary to understand Krishna
no one can understand why this Supreme God comes to earth as an ordinary human being and executes such wonderful uncommon. किसी को समझ में नहीं आता, और जिन लोगों में बिल्कुल दिमाग नहीं होता इनको समझ में नहीं आता. अब क्या है कि अपना हिंदुस्तान पे एक राजा किया था, मुसलमान अकबर था उसका नाम. इन लोगों के दिमाग में बैठता नहीं है कैसे भगवान आ सकते हैं और ये सब, उनके दिमाग में नहीं बैठता. तो बीरबल से कहता था ये सब ऐसा नहीं हो सकता, भगवान क्यों आएंगे नीचे अर्थ पे. तो बीरबल ने कहा अच्छा बाद में समझाऊंगा. तो बीरबल सुनता था, बाद में समझाते थे. तो एक बार क्या हुआ, नाव में जा रहे थे अकबर वगैरह सब. उनकी अकबर जाते हैं तो पूरी उनकी वो जाती है फौज वगैरह, कहीं भी वो जाते हैं मतलब फौज मतलब उनकी सिक्योरिटी और ये सब. अकबर का बेटा भी था और बीरबल भी थे. तो बीरबल ने क्या किया, अकबर के बेटे को धक्का दे दिया नाव से नदी में. और अकबर ने जैसे देखा उसका बेटा नदी में गिर गया, अकबर ने क्या किया, क्या किया, गुस्से में नहीं, खुद कूद गया पानी में नदी में उसको बचाने के लिए, उसके बेटे को, बेटे को बचाने के लिए खुद कूद गया. फिर बचा के उसको ले आया. तो बीरबल ने कहा तेरे पास इतनी सिक्योरिटी है, तेरे को कूदने की क्या जरूरत थी है? तो अकबर से उसने कहा अभी समझ में आया, तेरे को समझ में आया कुछ कि भगवान अपने भक्तों के लिए आना पड़ता है, आते हैं वो खुद, भले ही उनपे बहुत सारे मिनिस्टर्स और सब पूरी टीम है उनके पास, लेकिन उनको खुद भी आना पड़ता है. तो अकबर की ट्यूबलाइट जली. फिर प्रभुपाद जी कहते हैं वन शुड नो देन दैट स्कॉलरशिप इज नॉट द क्वालिफिकेशन नेसेसरी टू अंडरस्टैंड कृष्णा बाय रीडिंग वेदास, बाय रीडिंग भगवद गीता भागवतम. इट्स नॉट सो ईजी. Although it is explicitly written there, Krishna has put forward, right? But then also, people, they don't understand. Why? Because education, qualification, scholarship is not enough to understand Krishna as it is, as he is. Krishna can only be understood through devotees like Srila Prabhupada. Right? So, that is what happened with Brahmaji. Brahma with his forehead, he got bewildered when he saw that how come this can be Parabrahma when he was along with his cowherd boys, sharing food, everyone sharing, right? तो ये कौन पढ़ेगा, क्या लिखा है यहाँ? Even the demigods and the great sages have tried to understand Krishna by their mental speculation, and they have failed to do so. अपने दिमाग से भगवान को समझना इम्पॉसिबल है. बहुत बड़े बड़े देवी देवताएं और ऋषि मुनि समझने को कोशिश किए, लेकिन भगवान उनको समझ में नहीं आए. और फिर पढ़िए. We can actually understand Krishna, who is eternal, full of bliss and knowledge, simply by studying his words in Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam. Right. So in this verse, Krishna was saying, no one knows me. No one knows me means the demigod and even great sages, they don't know me because I am their origin. Right. So they don't know me. Why? Because whatever we see in this world, whatever we try to understand, we try to see with our physical eyes. But do we only see with our physical eyes, or is there anything more? With the physical eyes, we use our
brain. Right? We try to conceptualize everything using our brain. Although we are reading something, but in our background, we have some preconceived ideas, which forces us to try to see things with our preconceived notions, which is what is known as mental speculation. Right? We don't try to understand things as they are, as Krishna wants to tell about himself, which is why there are so many people who say, no, no, no. Bhagavad Gita mein Krishna ne bhakti ke baare mein kahin nahi kaha. He is impersonal Brahma, right? Because they cannot see Krishna, what Krishna wants. That is why you may have seen, you may have noticed, जो लोग भगवद गीता पढ़ते हैं, जो प्रभुपाद ने ट्रांसलेट करी और परपोट लिखा है, अगेन एंड अगेन प्रभुपाद ब्रिंग्स डिवोशन. Why? Because he wants to bring conclusion from the first verse itself. The conclusion of Bhagavad Gita is sarva dharman parityaje mam ekam sharanam braja aham tvam sarva papebhyo mokshishyami ma shucha man mana bhav mad bhakto madhyaji mam namaskuru mame vaishyasi devam atmana mad parayana. So that is what Krishna wants, but people they don't see these things clearly, right? That is why Krishna is saying even the sages would not know. And then what happened? What did Brahma do? Brahma, in order to test his boss, right? He dared to test his boss. हर समय boss test करते हैं अपने employees को, यहाँ पर उल्टा हो रहा है. एम्प्लॉय ने कोशिश करी अपने बॉस को टेस्ट करने की. उन्होंने क्या किया ब्रह्मा जी ने? फिर अभी याद आया अर्पिता बहन? नहीं सुमित भाई, मुझे याद नहीं आ रहा. अच्छा, तो फिर ब्रह्मा जी ने उनके ये ग्वाल वालों को, उनके काउहर्ड फ्रेंड्स को और गायों को, सबको क्या किया? हर लिया और हर के एक जगह छुपा दिया. छुपा दिया और फिर से आगे नीचे, फिर से नीचे आया. फिर देखा उन्होंने, अरे यार ये तो एज इट इज यहाँ पर है, मैं उनको केव में छुपा के आया हूँ, ये यहाँ पर क्या कर रहे हैं? फिर से समझ में आया और पिता बहन? हाँ. ब्रह्मा जी ने सब बच्चों को ले गए, फ्रेंड्स को और सब ये बच्चियों को. उस समय बच्चियां चढ़ाते थे, गायों को नहीं चढ़ाते थे, बच्चियों को, काप्स को, उनको ले गए, बछड़ों और बछियों को. तो उनको ले गए ब्रह्मा जी, जैसे ही रख के आए, एक सेकंड में नीचे आए, एक सेकंड में आए नीचे. तो यहाँ पर तो अलग टाइमलाइन चलती है, तो यहाँ पर एक साल भी दिया था. नीचे आके देखा, अभी भी वही कार्यक्रम चल रहा है. तो कंफ्यूज हो गया ब्रह्मा जी, खोपड़ा घूम गया, क्या हो गया ये? तो फिर कृष्ण ने उनको दिखाया कि तुम्हारे ऑ एंड रेवरेंस वाले जो विष्णु है, वो देख लो ये सब. आई एम द सोर्स ऑफ एवरीथिंग, कहे कि मैंने एक्सपेंड करके सब अपने बाल बाल बना दिए और बछड़ियों को बछड़ों को बना दिया. तब उनको समझ में आया. अब ये पढ़िए क्या लिखा है. द कंसेप्शन ऑफ गॉड एज से, एक सेकंड, हाँ ओके, द कंसेप्शन ऑफ गॉड एज सम रूलिंग पावर और एज द इम्पर्सनल ब्राह्मण कैन बी रीच्ड बाय पर्संस हु आर इन द इंफीरियर एनर्जी ऑफ द लॉर्ड बट द पर्सनैलिटी ऑफ गॉड हेड कैन नॉट बी कंसीव्ड अनलेस वन इज इन द ट्रांसेंडेंटल पोजिशन. भगवान बहुत पावरफुल है, ये सब ठीक है, ये तो कोई भी जिसमें बिल्कुल बुद्धि नहीं है वो भी समझता है कि हाँ यार कोई पावरफुल चीज है, कुछ तो है, थोड़ी बहुत बुद्धि है. तो बिल्कुल बुद्धिहीन है वो तो बिल्कुल ही बेवकूफ है, वो कहते हैं कुछ नहीं है. लेकिन जिनमें थोड़ी बुद्धि है वो कहते हैं हाँ यार कुछ तो पावर है, है? और कहते हैं हाँ वो हर जगह है और वो निराकार है, उसका कोई आकार नहीं है. और ये पर्संस, दिस कैन बी रीच बाई पर्संस हु आर इन इंफीरियर एनर्जी ऑफ द लॉर्ड बट पर्सनैलिटी ऑफ गॉड हेड. भगवान को अपने नित्य स्वरूप में जानना, ये बिना भक्ति के बना,
भक्ति की आंखों के नहीं समझा जा सकता। ब्रह्म संहिता में ब्रह्मा जी ने फिर बाद में कहा ये चीज कि भगवान को समझने के लिए भक्ति की आंखें चाहिए। जैसे अभी हम लोगों को मेरी आंखें खराब हो गई हैं, तो ये चश्मा यूज करना पड़ता है। चश्मा यूज करूंगा तो दिखता है अच्छी तरह, बिना चश्मे के नहीं। ऐसी जब तक भक्ति का चश्मा नहीं पहनो भगवान नहीं देखे। और ब्रह्मा जी ने कौन सा चश्मा पहन रखा था? मेंटल स्पेकुलेशन, मतलब ब्रह्मा जी ने कौन सा चश्मा पहन रखा था? मेंटल स्पेकुलेशन का। वो सोचते थे कि भगवान ऐसे कैसे हो सकते हैं। उनकी अपनी मिसकंसीव्ड आइडियाज थे कि भगवान ऐसा ऐसा कर सकते हैं। एक बार क्या हुआ कि एक ब्राह्मण था, बहुत पूजा पाठ करता था, यज्ञ आदि करता था, और उसके सामने एक मोची था। मोची कुछ नहीं करता था, मोची अपना काम करता था। वो देखता था, वो बस ब्राह्मण को देख के ये कहता था ये ब्राह्मण बड़ा अच्छा है, ये वो ऐसा उसको अप्रिशिएट करता था। तो एक बार नारद जी घूमते हुए आए उसके पास, ब्राह्मण के पास। तो ब्राह्मण को इतना ज्ञान था नारद जी, और नारद जी का डायरेक्ट कॉन्टेक्ट है नारायण से। तो कहा यार नारद जी, ब्राह्मण ने कहा नारद जी से कि नारद जी आप भगवान के पास जाएं तो उनसे एक मेरी विनती है, ये पूछ लेना कि मेरे को इस जन्म में मेरा पक्का है या नहीं वापस जाना उनके पास वैकुंठ लोग। मैंने कहा ठीक है पूछूंगा। फिर वो मोची ने सुना, मोची को क्या कहते हैं, कॉबलर कहते हैं क्या इंग्लिश में? यस कॉबलर, कॉबलर, कॉबलर के पास गए। कॉबलर से पूछा, कॉबलर ने पूछा अरे आप ऊपर जा रहे हो हमारे लिए पूछ लेना यही चीज कि कितने जन्म लगेंगे मेरे को आने, क्योंकि उसको पता था मैं तो कुछ करता नहीं हूँ। तो ब्राह्मण आ, तो नारद जी गए ऊपर। नारद जी ने नारायण से पूछा, नारायण हंसने लगे। नारायण जी ने कहा कि ब्राह्मण से कहना अभी उसको बहुत जन्म लेने पड़ेंगे, बहुत जन्म लेने पड़ेंगे मेरे पास आने। अच्छा, नारद जी चौंक गए। नारद जी ने कहा अरे वो भी पूछ रहा था वो कॉबलर मोची ना, वो इस जन्म के बाद आ जाएगा। नारद जी चौंक गए ये क्या हुआ। नारद जी ने सोचा भगवान कहीं कंफ्यूज तो नहीं हो गए। तो नारायण भगवान ने कहा कि मैं कंफ्यूज नहीं हुआ, एक काम करना मैं तुम्हें, तो अगर वो पूछे ब्राह्मण तो एक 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 रिडल दे रहा हूं, वो पूछना उनसे, वो सॉल्व कर दे तो तुम समझ जाओगे खुद ही। तो पूछेगा आपको टेस्ट करने के लिए, क्योंकि विश्वास नहीं करेगा कि ऐसे मेरा कैसे नहीं जन्म लेने पड़े। तो पूछेगा अच्छा आप भगवान के पास गए तो भगवान क्या कर रहे? तो उससे कहना कि भगवान जो होते हैं ना नीडल होती है स्यूइंग नीडल, जिससे अपन सिलते हैं, उसके जो नीडल की आई होती है उसमें से हाथी को निकाल रहे थे। क्या कह रहे थे अर्पिता बहन? वो सुई के होल में से हाथी को निकालना है बाहर। ठीक है, तो उन्होंने कहा ठीक है भगवान मेरे को बड़े कष्ट के काम दे रहे हैं। आए नारद जी, ब्राह्मण बड़ा एक्साइटेड है, वो उत्सुक था। अरे ना बच्चे होते हैं एग्जाम देके आते हैं बहुत अच्छा ये वो, तो वैसे ही उनके एग्जाम का रिजल्ट आने वाला था ब्राह्मण के, तो एक्साइटेड था वो। तो उसने कहा, तो नारद जी ने कहा कि बहुत समय लगेगा, भगवान कह रहे हैं अभी आपको आने, बहुत जन्म लगेंगे। तो वो माना नहीं ब्राह्मण। ब्राह्मण ने कहा अच्छा ऐसे कैसे हो सकता है, मैं तो इतना यज्ञ करता हूँ, मैं तो इतना ये करता हूँ पूजा पाठ और ये सब, तुम गए भी थे वहां पर, किससे पूछ के आए हो तुम? तो उसने ऐसे ही पूछा भगवान क्या कर रहे थे। उसने कहा भगवान है ना वहां पर सुई के छेद में से हाथी को निकाल रहे थे। तो उसने कहा बेवकूफ हो तुम, पता नहीं कहाँ चले गए हो क्या, ऐसा कोई हो सकता है सुई के नॉर्ड में से हाथी को निकालना है? चलो अभी जाओ यहाँ से। नारद जी भैया चले गए। नारद जी मोची के पास गए, कॉबलर के पास। उनसे कहा, उससे पूछा कि हे भगवान आप गए थे भगवान के पास, क्या कहा उन्होंने मेरे बारे में? कहा तुम्हारा आखिरी वो है,
अच्छा अच्छा तो उन्होंने पूछा क्या कर रहे थे भगवान, कह रहे थे भगवान ऐसे कर रहे थे। उनका वाह, नारद जी ने कहा तुम समझते हो कि कोई सुई में से कोई हाथी को निकाल सकता है? तो कह रहे भगवान तो कुछ भी कर सकते हैं, एक बैनियन ट्री है उसको एक छोटे से बीच में है, तो ये क्या नहीं कर सकते भगवान, क्यों नहीं, भगवान तो कुछ भी कर सकते हैं, भगवान देख के पूरी भूमंडल पैदा कर दिए तो भगवान क्या नहीं कर सकते। तो ये होती है एक तो दिमाग और एक होता है प्रेम, वही फर्क है। तो इसमें प्रभुपाद यही हाईलाइट कर रहे हैं कि वी कैन ओनली सी, इस कहानी समझ में आई, इसका रिलेशन समझ में आया इस टॉपिक से? हाँ, विश्वास होना चाहिए भगवान, भक्तों को भगवान, हाँ प्रेम होना चाहिए, भगवान कुछ भी कर सकते हैं, भक्तों कुछ कामना नहीं करता, भक्तों कहता है भले ही नर्क में भेज देना, कुछ भी कर देना, आपकी सेवा में लगा रहा हूँ, आप जहां भी बोलोगे वहां जाओ। तो अब इस कथा पे आते हैं, ब्रह्मा जी अपने ज्ञान की उससे देख रहे थे, कौन सा ज्ञान कि मेरे भगवान तो awe and reverence में भगवान ने कहा वो सबका तो मैं सोर्स हूँ। तो भगवान के आगे फिर रोने लगे, माफी मांग कर दो भगवान। अब याद रहेगी अर्पिता मैंने आपको कहानी? डेफिनेटली है ना, अब रहेगी। हाँ, श्रीमद भागवतम की कथा है, अब पढ़िए क्या लिख रहे हैं इसमें। ये एक मिनट, ये पिछले स्लाइड में ये जो सेंटेंस है, कैन बी रीच्ड बाय पर्संस हु आर इन द इनफीरियर एनर्जी ऑफ द लॉर्ड, व्हाट इज दिस अबाउट? मतलब जिन लोगों में थोड़ा कम दिमाग है वो भी ये समझ सकते हैं कि भगवान तो पावरफुल हैं, ये है इम्पर्सनल हो सकते हैं, लेकिन जो ट्रांसेंडेंटल पोजीशन में केवल वही भगवान को, वही ये देख सकते हैं कि भगवान रूप में भी आ सकते हैं, कृष्ण है भगवान, उनका रूप है। जैसे अकबर को नहीं समझ में आया ना, अकबर को खुद कूदा पानी में, तो भगवान अपने भक्त के लिए आते हैं नीचे, तो केवल भक्ति ही देख सकता है कि भगवान झूठा भी खा सकते हैं, झूठा खिला भी सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं भगवान। भगवान तो गाय की पूछ पकड़ के उसको घसीट दिया पूरे ब्रज में, बछिए ने बछड़े उन्हें, तो वो तो ब्रज में लौट रहे हैं पूरे भगवान। तो भगवान केवल वैकुंठ में नहीं बैठे हुए, भगवान तो अपने ब्रज में लीला करने में उनको जो आनंद आता है वो कहीं नहीं आता अपने भक्तों के साथ। ये चीजों को समझ में नहीं आती है ट्रांसेंडेंटलिस्ट, केवल जो ट्रांसेंडेंटल पोजीशन में, जो भक्ति पोजीशन में, हाई पोजीशन में वो ही समझ सकते। बाकी जिनमें दिमाग कम होता है, जो भगवान की उसमें इंफीरियर एनर्जी, वो ये जान सकते हैं कि हाँ बहुत पावरफुल है कोई, या भगवान इम्पर्सनल है, ये सच। समझ में आए? तो फिर ब्रह्मा जी आ गए सामने, तो फिर ये कौन पढ़ेगा? ये इन द श्रीमद् भागवतम also it is clearly said that even the great demigods are not able to understand the supreme personality of godhead. ठीक है ना, एक तो ये ब्रह्मा जी की कहानी हुई, और किसी ने, किसी देवी और किसी देवी देवता ने रॉन्ग नंबर डायल किया था क्या? हाँ, इंद्र भगवान ने। इंद्र भगवान रिपीटेड मिस्टेक्स करते हैं, ये इंद्र भगवान रिपीटेड गोवर्धन लीला है उनकी वजह से हुई है ना, ध्यान है इंद्र में। इसलिए भगवान ने 10.2 में कहा क्या, मेरे को जानना इतना आसान है। ये कौन पढ़ेगा? मैं पढ़ती। Because most men cannot understand Krishna in his actual situation out of his causeless mercy. He descends to show the favor to such speculators. Yet despite Supreme Lord's uncommon activities, these speculators, due to contamination in the material energy, still thinks that the impersonal Brahman is the Supreme only. The devotees who are fully surrendered unto the Supreme Lord can understand by the grace of the Supreme Personality that He is Krishna. The devotees of the Lord do not bother about the impersonal Brahman conceptions of God. There, further,
their faith and devotions brings them to surrender immediately unto the Supreme Lord. And out of the causeless mercy of Krishna, they can understand Krishna. No one else can understand him. तो भगवान को समझना आसान नहीं है ना उनकी एक्चुअल सिचुएशन बट आउट ऑफ हिज कॉजलेस मर्सी ही डिसेंड्स टू शो पीपल अब मानुषम तनुम आश्रिता मैं ह्यूमन फॉर्म में आता हूँ लोग मेरी आलोचना करते हैं अपन ने 9 चैप्टर में पढ़ाई है ठीक है ना कि ऑल्दो आई कम Then, even then, they ridicule, they criticize me. Although he shows by his uncommon activities what he is, nonetheless, there are people who will not agree that he is Supreme Personality of Godhead. Duryodhana was prime example. Only devotees who are fully surrendered onto Krishna, right, they can understand. That Krishna is Supreme Personality of Godhead. The devotees of the Lord do not bother about impersonal conception of God. Their faith and devotion bring them to surrender. Unka prem hai, wo Bhagwan pe sharanagati se sharanagati karne ke liye unko har samay tatpar karta hai. So, no one else can understand Krishna. So, Krishna himself says that bhaktya mam vijanant. मेरे को भक्ति से ही जाना जा सकता है भक्ति के बिना मेरे को जानना इम्पॉसिबल है इंद्र ने भी यही करा और फिर बाद में जैसे ब्रह्मा जी ने हाथ जोड़े थे वैसे ही इंद्र जी ने भी आके गिरिराज जी पे गए मुकुट शिला यहाँ पर इंद्र ने अपना मुकुट रखा था कृष्ण भगवान के पैरों पे आए वो भी माफी मांग पढ़िए Even the demigods and the great sages cannot understand Krishna. They can understand neither his name nor his personality. So what is the position of so-called scholars in this tiny planet? Devi devtaon ko bhi bade bade rishi muniyon ko bhi mushkil hai bhagwan ki leelaon ko samajhna bhagwan ko samajhna. To is jagat ke log kaise samjhe? Aur ye cheez humne pehle bhi padhi hai. कौन पढ़ेगा वर्स ये याद किया हुआ है आप लोगों ने ये नहीं किया था नहीं मैं किया। पढ़ती नहीं ये नहीं किया मनुष्याणां सहस्रेषु कश्चित् यतति सिद्धये यततां अपि सिद्धानां कश्चिन् मां वेत्ति तत्पतः ट्रांसलेशन Out of many thousand among men, one may endeavor for perfection. And of those who have achieved perfection, hardly one knows me in truth. है ना? ये अपने कर रखा है 7th chapter में कि बहुत से लोग हैं जो spirituality को जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं. They are much better than materialistic people who are busy in living life like cats and dogs. Living life like cats and dogs means ahar, nidra, bhem, atyamucha. Just to take care of their families. Khana, peena, sona, defend karna, ye sab. That is the aim of the life. That is life of cats and dogs. So, jyadatar to log aise hain, lekin unme se kuch log interested rehte hain spiritual science mein. Aur jo log spiritual science mein interested rehte hain, aise हजारों हजारों लोग में से कुछ एक आदमी है जो कि भगवान को समझ पाते हैं कश्चिन मामवेति तत्त्वतः तो ये सब इन दिस वर्ड्स वी डिस्कस द रियलिटी द एक्सक्लूसिविटी ऑफ अ डिवोटी कि भगवान को एज इट इज समझना वासुदेवम सर्वमिति महात्मा सुदुर्लभ इसी चैप्टर में था ये भी वर्स है ना तो इट्स नॉट इजी टू अंडरस्टैंड कृष्णा बिकॉज
वो जैसे ब्राह्मण अपने दिमाग को इस्तेमाल करेगा और ये सब हम अपने प्री कंसीव्ड आइडिया से भगवान को समझने की कोशिश करेंगे और डिवोटीज की आंखों से और यू नो व्हाट कृष्णा इज प्रेजेंटिंग हिमसेल्फ इट विल बी इम्पॉसिबल टू अंडरस्टैंड. भक्ता माम अभिहानंति. कृष्णा ने कहा है भगवद्गीता में कि यू कैन ओनली अंडरस्टैंड मी विद हेल्प ऑफ डिवोशनल सर्विस, राइट. एंड देन कृष्णा से बट द पर्सन हु नोज अबाउट मी he will be free from all sins. 10.3 ye kon padhega sanskrit ko padh sakte hai person koi bhi padh sakta main try karti hu sumit bhai ha yo mam ajam anadhim cha veti loka maheshwaram असमुद्ध समात्रेषु सर्व पापै प्रामुच्यते. ट्रांसलेशन में पढ़ लीजिए. He who knows me as the unborn and as the beginningless and as the supreme proprietor of all the worlds, he only undiluted among men is freed from all sinful reaction in this world. Jo Bhagwan ko actually main jaan sakta hai, who he is, that he is supreme personality of Godhead. He is a person, he is personality. ईश्वरा परम कृष्णा सच्चिदानंद विग्रह अनादिरादिर गोविंदे सर्व कारण कारणम सच्चिदानंद विग्रह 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 है लेकिन उनका विग्रह हमारे विग्रह जैसा नहीं है, हमारी बॉडी जैसा नहीं है, उनकी बॉडी ट्रांसेंडेंट है. सच्चिदानंद विग्रह है ना. तो जो लोग उस चीज को एज इट इज भगवान को समझ सकते हैं, दे आर ओनली फ्री फ्रॉम ऑल द सिंपल रिएक्शन, right? They are free from all the sinful reactions. Idhar Bhagwan ek cheez keh rahe hain, yo mam ajam anadim cha, one who knows I am unborn. Ab second chapter mein verse number 2.11 se 2.30 tak Bhagwan ne kya kaha tha? Analysis of body and soul bataya tha na. Usme kya kaha tha? What is soul? सोल क्या है? इटर्नल है. सोल का क्या कहा था? कौन सा वर्स है वो? 2.20 याद है आप लोगों को? क्या है वो वर्स? न जायते म्रियते न जायते म्रियते व कदाचिन नायम भूत्वा भवितवा न भूय अजनित्य शाश्वत अयम पुराणो न हन्यते हन्य मानिशेर. अज नित्य शाश्वतम अयम पुराणो. तो सोल को उधर भी अज कहा. अज मीन्स अनबॉर्न, पर इधर भगवान भी अपने आप को अनबॉर्न कह रहे हैं. तो भगवान में और सोल में कोई डिफरेंस है या नहीं है? भगवान में और सोल में क्या डिफरेंस है? बताइए. ये तो बेसिक क्वेश्चन है. आप लोग तो अभी 9 चैप्टर पार कर लिया. आप लोग तो आधे ब्राह्मण हुए हैं, आप लोग नहीं बता पा रहे. ये सिंपल क्वेश्चन, क्या डिफरेंस है भगवान में और सोल में? God is the super soul. He is the soul. God is the super soul and we are just a part and parcel of his soul. Right. Lekin ye ajam ka kya matlab hai? He is also unborn and we are also unborn. So what is the difference? No. He is unborn means he is transcendental completely. He is not born. He has no beginning or anything as such. But we have a life. I mean, we are born through the material, in this material contamination world.
Very nice. Yes. So the difference between us and Krishna is, the soul and Krishna is, we are unborn in a sense, yes, but then we take material bodies. And we have no choice. Arpita, when अपन नेक्स्ट बॉडी कौन सी लेंगे, अपने पास चॉइस है क्या? नहीं, मैं अभी मैं मेलबोर्न में हूँ, लेकिन लॉस एंजलिस थोड़े सिटी बेटर है, अगला बर्थ लॉस एंजलिस में, और अभी मेरी बॉडी में ये प्रॉब्लम है, उस समय मेरी बॉडी ऐसी ऐसी है, मुझे ऐसा चॉइस नहीं है. सो वी आर फोर्स्ड राइट टू टेक बर्थ. But Krishna, when he comes, is he forced? No. He comes by his own sweet will. और हमने इसको एक एग्जाम्पल से समझा था, अगर आप लोगों को ध्यान हो तो, तब हमने फोर्थ चैप्टर किया था, तो एक एग्जाम्पल लिया था, हाउ समवन कम्स, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी एक जेल में जा रहे हैं, तो अपनी विल से जा रहे हैं, तो आते हैं और जाते हैं, चले जाते हैं, और कैदी अपनी विल से आते हैं क्या वहां पर, और अपनी विल से चल सकते हैं क्या? नहीं. दैट इज द डिफरेंस, राइट? ही सुप्रीम अनबॉर्न एंड सुप्रीम बिगनिंग, राइट? ही हिज पोजीशन इज सुप्रीम ट्रांसेंडेंस पोजीशन, राइट? व्हाट आशीष जी जस्ट सेड, व्हाइल we are liable to fall down the way our current position is, right? So, and then Maheshwaram, Ishwar bahut hain, ab Brahma ji ko bhi keh dete hain kabhi kabhi, wo bhi Ishwar hain, aur Veti Loka, wo bhi Ishwar, inko is lok ka keh dete hain, earth ka, is universe ka. लेकिन भगवान कौन है? प्लीज, भोक्ता राम यद तपसम सर्वलोक महेश्वरम, है ना? क्या कह रहे हैं? सर्वलोक. तुम एक लोक के हो गए, दो लोक के हो गए, मैं क्या हूं? सर्वलोक, ऑल द प्लैनेट्स का मैं बॉस हूं, राइट? ही ओनली अनडिल्यूटेड अमंग मैन इज फ्रीड फ्रॉम ऑल सिंपल रिएक्शंस, राइट? कुछ लोग हैं बिल्कुल मूर्ख, मूर्ख नहीं, वो दैत्य हैं, डेमन्स, वो ये कहते हैं कि भगवान तो अपने कर्म अनुसार लिए हैं, जब ऐसा कहते हैं, सोचो, राइट? सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड कि ऐसा नहीं है, राइट? भगवान इज सोर्स ऑफ एवरीथिंग, वी हैव टू अंडरस्टैंड. And only when we understand these things, otherwise we will commit sinful activities. हम कुछ इधर उधर करेंगे, है ना? हम अगर भगवान की transcendental position को नहीं जानते, Krishna is the original Godhead, and he is origin of everything. Not only is origin of physical bodies or physical things, but also of abstract qualities. And that is what he shares in this verse, 4 and 5th, 10.4 and 10.5. Isko kaun padega? Intelligence, knowledge, freedom from doubt and delusion, forgiveness, truthfulness, control of the senses, control of the mind, happiness and distress, birth, death, fear, fearlessness, no non-violence, equanimity, satisfaction, austerity, charity, fame, and infirmary. All these various qualities of living being are created by me alone. Sab kuch ka source, main hoon Bhagwan ka. Krishna is origin of all qualities. Iska jo purport hai na, aap log se request hai, iska purport padh lijiye ga. Aap logon ko sab ka purport padhna chahiye. Specifically, इसका जरूर पढ़ लीजिएगा, इसको स्पेसिफिकली जरूर पढ़ लीजिए, मतलब इसका थोड़ा ध्यान से पढ़, है ना? बाकी और का तो पढ़ ही लीजिएगा. तो इसमें कृष्णा ने बहुत क्वालिटीज बताई,
And he's saying that he's origin of everything. Intelligence, knowledge, freedom, delusion, doubt, freedom from doubt and delusion, forgiveness, yes, fear, fearlessness, non-violence, equanimity, satisfaction. Right? All these, all the various qualities of living beings are created by me alone. Whatever they're good or bad, are all created by Krishna. And they are described in this verse. Right? So you can't read it. Dr. Akshi Shanta, Dr. Akshi, read it. Intelligence refers to the power to analyze things in their proper. To understanding what is spirit and what is matter. Ordinary knowledge obtained by a university education pertains only to matter and is not accepted here on as knowledge. Knowledge means knowing the distinction between spirit and matter. Yeah. So this is the difference between knowledge and intelligence is described. Buddhi and Gyan. Buddhi and Gyan. Intelligence and knowledge. Buddhi kya hai? Intelligence. Gyan kya hai? Knowledge. And what is intelligence? How intelligence and knowledge are different? Intelligence is like, you know, when you prioritize something on the basis of the knowledge, when you analyze something on the basis of what you have heard of it, that is intelligence, right? To see things in proper perspective. And here, important thing is Prabhupada highlighting in purport that knowledge is not knowledge of dull matter. Ki apan log doctor ban gaye, researcher ban gaye, engineer ban gaye. That knowledge is of dull matter. That knowledge is of no use. Why? Why is it of no use? Nahin, knowledge aisa to nahin hai ki no use. But why is Prabhupada saying that ordinary knowledge obtained by a university education pertains only to a matter and it is not accepted here as knowledge? Why is Prabhupada saying like this? Kaun samjhayega is cheez ko? Prabhupada kyon keh rahe hain ki knowledge means knowing distinction between spirit and matter. Prabhupada yahan pe ye kehna cha rahe hain shayad ke spirit ka matlab I think super souls refer kar rahe hain, matter are these what you call our eight materialistic things, matlab earth, fire, ego. उसके बारे में बताना चाह रहे हैं। इसका पहला भी sentence है ना, Prabhupada basically ये कह रहे हैं कि अपन ये सोचते हैं ना, he is very knowledgeable, ये वो उसने इस university से Oxford से किया है, Harvard से किया है, MIT से किया है, हैं? तो Prabhupada कह रहे हैं that is of no use, it is not accepted as knowledge. वो मैं पूछ रहा हूँ क्यों मैं ऐसे कह रहा हूँ? क्योंकि वो भगवान के बारे में अगर भगवान को नहीं जान सकते भगवान का व्हाट इज गॉड मतलब लॉर्ड कृष्णा के बारे में नहीं जान सकते तो वो उनके उनके नॉलेज का कोई वो नहीं है राइट जो आई थिंक चैप्टर 7th के सेकंड श्लोका में भगवान ने बताया था ना परपोर्ट में भी लिखा हुआ था उसमें कि सारे यूनिवर्सिटीज है अलग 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 उसके लेकिन किसी ने भी आज तक भगवान के ऊपर कोई भक्ति के ऊपर कोई यूनिवर्सिटी में कोई सब्जेक्ट नहीं देखा उन्होंने राइट ऐसा क्यों कह रहे हैं जैसे आशीष जी विप्रो में काम कर रहे हैं पूरा मेहनत करते हैं आखिरी महीने मेहनत इतना करते हैं दिन और रात लगे रहते हैं पैसे आई तनख्वाह आई समझ लो कि 1,00,000 रुपए आ रहे 1,00,000 रुपए आए घर पे लेके आए 1,00,000 रुपए और आके उसमें आग लगा दी तो उसको उस आदमी को क्या कहेंगे है ना दैट इज ऑफ नो यूज राइट ऐसा कोई करेगा क्या आदमी नहीं करेगा पूरी मेहनत करी है यार आके उस पैसे पैसे कमाने के लिए तो मेहनत करी है और वो पैसे आए उसमें आग लगा दी अभी क्या हो रहा है कि जो आप अपने चारों तरफ लोगों को देख रहे हैं वो क्या कर रहे हैं उनका एंड रिजल्ट क्या होगा आशीष जी
वेदों में क्या लिखा है, हमारा एंड रिजल्ट क्या हो? हमारा एंड रिजल्ट वही वापस से रीबर्थ अगेन एंड अगेन। ना ना, वो तो सोल का होगा, हमारी हम जिसके लिए काम कर रहे हैं अभी दिन और रात, इस शरीर का क्या होगा? इस शरीर का निश्वर, we will be destroyed again, I mean it will be completely destroyed। मैं आपको एक चीज पूछता हूँ, आप अभी सब नहाए हुए हैं, अभी तो सवा बारह बज गए, सब नहा लिए, सुबह टॉयलेट गए होंगे, स्टूल पास किया सब लोगों ने, उसको स्टूल को कोई एनालाइज देखता भी पसंद नहीं करता, उसको खटाक से फ्लश कर देते हैं, नहीं? करेक्ट। क्या उस, मेरे ख्याल से सबसे, उसको कहते हैं अपन सबसे जो चीज है ना, उसको हम देखना नहीं चाहते, वो ऐसी चीज है, राइट? और हमारा अंत वो ही स्टूल बनना होगा, हम लोग वो स्टूल ही बनेंगे, और वो तो आदमी का स्टूल है, हम लोग तो चीटी का स्टूल बन जाएंगे, मछली का स्टूल बनेंगे। बाद में क्या होगा, हमारी बॉडी को या तो मुसलमान होते हैं तो दफना दिया जाता है, हिंदू होते हैं तो जला दिया जाता है, जला के क्या बनता है, हड्डियां बसती हैं, हड्डियों को क्या करते हैं, बहा देते हैं पानी में, और पानी में बहाते हैं, फिर क्या करते हैं, उस हड्डियों का क्या होता है, मछलियां उनको खा जाती है, और फिर क्या बनता है, मछली की पॉटी बन जाती है। तो इसलिए यहाँ पर कह रहे हैं ऑर्डिनरी नॉलेज ऑब्टेन्ड बाय यूनिवर्सिटी एजुकेशन, व्हाई? बिकॉज़ यूनिवर्सिटी की एजुकेशन आपको क्या दे सकती है, इस बॉडी को मेंटेन करना, बस इस बॉडी को, मेरे पास इतने बिलियन डॉलर पड़े हुए हैं बैंक में, मेरे पास इतनी कार है, ये है, बंगला है, ये मतलब यू नो दैट इज, मैं स्पेस में जा सकता हूँ, मेरे पास इतना पैसा है, मैं अब मैंने यहाँ पर घर बना लिया, अब मैं मून पे बनाऊंगा, मार्स पे बनाऊंगा, ये करूंगा वो करूंगा, और बाद में क्या होगा? इसी वजह से प्रभुपाद कह रहे हैं दैट नॉलेज, बेसिकली व्हाट ही सेइंग इज ऑफ नो यूज, इट इज नॉट एक्सेप्टेड एज नॉलेज, बिकॉज व्हाट इज द यूज ऑफ दैट नॉलेज इफ एट द एंड ऑफ द डे वी आर बिकमिंग दिस थिंग, राइट? एंड देन what is this holding hand, try to be with someone, ye padhiye, kasman tolerance and forgiveness should be practiced, one should be tolerant and excuse the minor offenses of others, right? shama kar do, tolerate and forgive, right? Should be practiced. One should be tolerant and excuse the minor offenses of others, right? So that is a quality, right? Which should be practiced in a spiritual life. What is this? Truth. Truth. Trust. Trust. Have you padhi? निकिता जी पढ़िए, निकिता जी पढ़िए, सत्यम ट्रूथफुलनेस मींस दैट फैक्ट्स शुड बी प्रेजेंटेड एज दे आर फॉर द बेनिफिट ऑफ अदर्स, फैक्ट्स शुड नॉट बी मिस रिप्रेजेंटेड, अकॉर्डिंग टू सोशल कन्वेंशंस इट इज सेड दैट वन कैन स्पीक द ट्रूथ only when it is palatable to others, but that is not truthfulness. The truth should be spoken in a straightforward way so that others will understand actually what the facts are. If a man is a thief and if people are warned that he is a thief, that is truth. Although sometimes the truth is unpalatable, one should not refrain from speaking it. Truthfulness demands that the facts be presented as they are for the benefit of others. That is the definition of truth. Right? Prabhupada is defining satyam in his purpose. What is truth? So, किसी मूर्ख को मूर्ख नहीं कहोगे तो उसको बेचारे को पता कैसे चलेगा कि वो मूर्ख है और मूर्खता का काम कर रहा है, उसको कहते रहोगे नहीं तू बहुत होशियार है, जो कर रहा है वो सही है. अरे किसी को कोरोना हो गया तो यार उसको बता दो भैया तेरे को ऐसा लग रहा है कोरोना आ गया, जाके टेस्ट करवा ले, दवाई ववाई ले ले,
और तुम उसको कह दोगे नहीं नहीं यार तू तो बिल्कुल हेल्दी लग रहा है, सही है, आराम से रहे, मर जाएगा वो बेचारा। तो ये प्रभुपाद कह रहे हैं जो आदमी मूर्ख है उसको बोलना है। एंड प्रभुपाद इज फर्दर हाईलाइटिंग जो आदमी भक्ति नहीं कर रहा है उसको हम कहते रहे यार सही है कोई दिक्कत नहीं है तू सही कर रहा है जो कर रहा है, दैट इज ऑफ नो यूज। यू शुड टेल देम दैट यू आर स्पॉइलिंग योर लाइफ, आप जो कर रहे हो यू विल बिकम स्टूल ऑफ अ फिश। उसको थोड़ा सा उसको उसके दिमाग को खोलोगे तभी तो समझ में आएगा। हो सकता है उस समय गुस्सा हो जाए, बुरा मान जाए, लेकिन बाद में रात को सोएगा ना तो उसको दिमाग में आएगा यार मैं स्टूल बनूंगा क्या फिश का। तो बाद में शुरू में हो सकता है आपको गाली दे वो, लेकिन एक बार उसकी आंखें खुल गई ना तो सबसे ज्यादा धन्यवाद आपको ही देगा, ठीक है ना। इसलिए ट्रुथ हमें बोलना चाहिए। समटाइम्स ट्रुथ मे नॉट बी पैलेटेबल बट वी शुड नॉट रिफ्रेन फ्रॉम स्पीकिंग। ट्रुथफुलनेस डिमांड्स दैट द फैक्ट्स बी प्रेजेंटेड एज दे आर फॉर द बेनिफिट ऑफ अदर्स, राइट। सिमिलरली वन शुड रेस्ट्रेन द माइंड फ्रॉम अननेसेसरी थॉट्स, दैट इज कॉल्ड क्षमा। One should not spend one's time pondering over earning money. That is misuse of thinking power. Right? So, restrain. अपना दिमाग केवल यही दिमाग में 24 घंटे यही चलाना कि कैसे पैसे कमाऊं, कैसे करूं, ये करूं। तो उस चीज को that is misuse of thinking power. Earth is प्रभुपाद बोल रहे हैं इसमें अर्थ इज वन ऑफ द पुरुषार्थ, इट इज रिक्वायर्ड फॉर लिविंग बट वन शुड नॉट बी ऑब्सेस्ड विद दैट। इट इज इंपॉर्टेंट बट वन शुड नॉट बी ऑब्सेस्ड विद दैट। सो अ डिवोटी विल पुट नेसेसरी थॉट एज रिक्वायर्ड फॉर अर्निंग मनी बट दैट इज नॉट द डिफॉल्ट थॉट ऑफ अ डिवोटी। हर समय पैसे के बारे में ही सोचते। अपन ने पढ़ा ना वो भागवतम का वो श्लोक था, उतना करो जितना बेसिक लिविंग के लिए रिक्वायर्ड है। ये नहीं कि वो अब ताजमहल बनाया फिर ये बनाया फिर वो बनाया, अरे जो है उससे संतुष्ट रहो। उसके पास इतनी गाड़ी है मेरे पास भी होनी चाहिए, उसका कोई अंत नहीं। बड़ी फिश खाएगी या छोटी फिश खाएगी, अमेरिका के समुद्र में बोन्स जाएंगी या इंडिया की गंगा में बोन जाएंगी, खाएंगी तो फिश ही। वहां की चैटे की फिश बनोगे और यहाँ के चैटे की फिश बनोगे कोई अंतर है क्या? वो स्टूल बनोगे। इसलिए कह रहे हैं भक्ति करो। फियर, फियर के बारे में क्या कह रहे हैं? कौन पढ़ेगा? I would like to read. अनवी जी पढ़िए। Fear is due to worrying about the future. A person in Krishna consciousness has no fear because by his activities he is sure to go back to the spiritual sky, back home, back to Godhead. Therefore, his future is very bright. Others, however, do not know what their future holds. They have no knowledge about what the next life holds, so they are therefore in constant anxiety. Abhayam fearlessness is possible only for one in Krishna consciousness. Prabhupada's name is His childhood name is Abhay Charan. He was fearless. Abhay. And he was actually fearless. At the age of 70, without anything in his hand, he went to US in a cargo ship to preach the message of Krishna. So, only devotees can be fearless. आदमी किसी से ही, मैं आपको, हम लोग कितने आदमियों से इंटरेक्ट करते हैं, उन पे इतना पैसा है, सब कुछ है उनके पास, यश है,
लेकिन इतना डरते हैं, इतना डरते मैं आपको बता नहीं सकता। अपने रिश्तेदारों को कोरोना हो गया, उनको इतना डरपोक आदमी है कि उनको भी मिलने उनकी सेवा करने नहीं जाएंगे, क्योंकि उनको पता है कि अगर मेरे को कोरोना गया मर गया तो अभी तो अर्थ पे हूं, अगली बार अगर अर्थ पे जन्म मिलेगा तो गधे से ऊंचा नहीं मिलेगा, और वो तो भगवान की कृपा हुई तब गधा मिलेगा अर्थ पे, नहीं तो पता नहीं पाताल लोक में कहां जाके गिरे, उनको पता है। लेकिन जो भक्त होते हैं उनको पता है कि हम सेवा भी कर रहे हैं तो भगवान के रिप्रेजेंटेटिव बन के कर रहे हैं, राइट, वी आर डिवोटीज ऑफ कृष्ण, एंड वॉट एवर विल हैपन, वो क्या हुआ, शरीर तो सबको छोड़ना है, कोई 100 साल में बूढ़ा होके छोड़ेगा पलंग पे, और नहीं तो 40 साल का कोई छोड़ देगा, कोई सबको छोड़ना है, as certain as death, but dying for Krishna or working and doing our responsibility and dying, it is Krishna will be glorified. That see, he is such a devotee of Krishna. He was fearless because he is a devotee of Krishna. ऐसा काम करो ना, अपने माँ बाप को भी गर्व हो कि हाँ, ऐसे हमारे माँ बाप कौन है, भगवान है, उनकी सेवा करनी चाहिए हमको, उनके लिए कुछ भी करना चाहिए, वी शुड बी फियरलेस। अहिंसा, अहिंसा के बारे में कौन पढ़ेगा, अर्पिता बहन पढ़ेगी। Sure. Ahimsa means that people should be trained in such a way that the full utilization of human body can be achieved. The human body is meant for spiritual realization. So any movement or any commission which do not further that end commit violence on the human body. Okay. That which furthers the further spiritual happiness of the people in general is called non-violence. बेसिकली प्रभुपाद इधर कह रहे हैं अहिंसा का अर्थ ये नहीं है जो पॉलिटिशियंस कहते हैं अहिंसा, नहीं मारो ये मारो, अहिंसा का ये मतलब है वो अहिंसा है अगर इस बॉडी का सही उपयोग करो भगवान की भक्ति में, स्पिरिचुअलिटी के लिए, बाकी इस बॉडी का सेंस ग्रेटिफिकेशन के लिए यूज कर रहे हो तो दैट इज वायलेंस, नॉट यूजिंग दिस बॉडी फॉर द मीन इट इज मेंट फॉर is violence, है या नहीं सही? अर्पिता बहन का घर है, उसमें जाके कोई बैठ गया है तो वो तो वायलेंस हो गई ना, है या नहीं अर्पिता बहन? तो प्रभुपाद यही समझा रहे हैं, कुछ भी आप कर रहे हो, इफ यू आर नॉट यूजिंग ऑल दीज थिंग्स फॉर सर्विस ऑफ कृष्ण, देन दैट इज वायलेंस, एज सिंपल एज दैट, राइट। ये क्या है, समता, इक्वानिमिटी, ये कौन पढ़ेगा, आशीष जी पढ़ेंगे। I would like to read. Please, please. समता, इक्वानिमिटी refers to freedom from attachment and aversion. To be very much attached or very much detached is not the best. This material world should be accepted without attachment or aversion. That which is favorable for prosecuting Krishna consciousness should be accepted. That which unfavorable should be rejected. That is called samatha, equanimity. Right. तो ये आदमी बहुत शांत रहता है, अरे यार वो तो बहुत अच्छा है, बहुत शांत है, मुस्कुराता रहता है हर समय, और ये वो बहुत अच्छा आदमी, वो अच्छा आदमी नहीं होता। अच्छा आदमी होता है जो भगवान के हिसाब से अपना जीवन जी। अर्जुन को भगवान ने कहा कर्ण का गला काट दे तो करेगा, जयद्रथ का खोपड़ी उड़ा दे जो करेगा वो, जो कह दिया भगवान ने उसको करेगा। 70 साल की उम्र में वृंदावन में वास कर रहे, आराम से जीवन जी रहे साधु, अमेरिका जा रहा है जहाज से, वो भी कार्गो शिप से, क्यों जा रहा है, गुरु जी ने कहा इसलिए जा रहा है। तो अपने गुरु और भगवान के लिए कुछ भी करना उसको कहते हैं इक्वानिमिटी, विदाउट एनी अटैचमेंट और एवर्शन, दैट इज नोन एज इक्वानिमिटी।
right? Attachment to even anything so-called in worldly aspect, it may be good. He, you know, attached to non-violence, attached to peace, or all these things are foolish words in dictionary of transcendentalist. Only thing which is aligned with what Krishna wants is known as equanimity, right? Ye kya hai? Anvi, what is this? Smiley. Tushti. Bagalkot mein kisi ka naam Tushti bhi hai, mere ko dhyan hai. Right? Pushti hai. Pushti, ha? Pushti hai. Pushti to maar gaye. Tushti naam nahi hai kisi ka. Kisi ka chahiye. Satisfaction. पढ़िए, कौन पढ़ेगा? निकिता जी आप ही पढ़ लीजिए. तुष्टि, सैटिस्फैक्शन, मींस दैट वन शुड नॉट बी ईगर टू गैदर मोर एंड मोर मटेरियल गुड्स बाय अननेसेसरी एक्टिविटी. वन शुड बी सैटिस्फाइड विद व्हाटएवर इज ऑब्टेन्ड बाय द ग्रेस ऑफ द सुप्रीम लॉर्ड. दैट इज कॉल्ड सैटिस्फैक्शन. या अंटिल अनलेस वी आर नॉट सैटिस्फाइड, वी विल नॉट बी एबल टू प्रैक्टिस डिवोशनल सर्विस. संतुष्ट होना सीखना पड़ेगा. One who engages in the devotional service of Supreme Lord develops all the good qualities. उल्टी गाड़ी नहीं चलती कि पहले good qualities करूंगा फिर भगवान का भक्त बनना. पहले भगवान का भक्त बन जाओ, हरे कृष्ण नाम जप करो, भोग भगवान को धराओ, प्रसाद खाओ, ये सब काम करो, अपने आप बुरी आदतें छूट जाएंगी धीरे धीरे, पता भी नहीं चलता. भगवान व्यवस्था करते हैं, भगवान हेल्प करते हैं, भगवान की उस पर हमें शरणागति होनी चाहिए, विश्वास होना चाहिए. अब कोई लोग पूछेंगे, ये तो सब पॉजिटिव हो गया, अभी नेगेटिव चीज भगवान ने इसमें कहा, सब चीज का मैं सोच हूं, उसका क्या करना है? उसका क्या रिप्लाई है? कौन जवाब देगा? भाई भगवान ने कहा ना, ऑल गुड एंड बैड आई एम द सोर्स. अब बैड का भी सोर्स भगवान है, उसका क्या होगा? कौन समझाएगा? बताइए, कुछ तो बोलिए. ये क्या है? सूरज. सूरज है ना? हम्म. सूरज के सामने खड़े होंगे तो पीछे क्या आता है? परछाई. परछाई आती है. तो सूर्य ने पैदा कर लिया परछाई. सूर्य से मुड़ोगे तो परछाई आएगी, सूर्य की तरफ रहोगे तो परछाई आएगी क्या? नहीं. सूर्य के पीछे पीछे होगे तो परछाई आती है. हाँ. तो इट इज इजी टू अंडरस्टैंड व्हेन गुड कम्स फ्रॉम हिम, फ्रॉम कृष्णा, बट हाउ टू अंडरस्टैंड व्हेन ही सेज इवन मिजरीज आर कमिंग फ्रॉम. That simply means Krishna actually is pervading all the existence, right? So whatever we are experiencing in life, ultimately it comes from Krishna, right? So the miseries, the negative things, so-called, you know, they are like shadows, right? We can say, yes, sun is the cause of shadow. But shadow will come only if you are facing against the sun, right? अगर हम सूर्य के तरफ देखेंगे तो रोशनी रोशनी है, और सूर्य से विपरीत उसमें देखेंगे तो अंधेरा अंधेरा है, right? तो sun can be said the reason, but sun wants, Krishna wants you to look towards himself, not to look, not to show your back to him. If you show your back to him, then the negative qualities by default will come. Okay? So that is what has been explained. So whatever we find good or bad, the origin is Krishna.
nothing can manifest itself in this material world, which is not in Krishna. That is knowledge. Although we know that things are differently situated, we should realize that everything flows from Krishna. Okay? Phir 10.6 verse. Ye kaun padega? The seven great sages, and before them the four other great sages, and the Manus, progenitors of the mankind, come from me, born from my mind, and all the living beings populating the various planets descend from them. So Bhagwan idhar keh rahe hain, Brahma, Manu, sab ye jo saptarishi hain, char kumar hain, sabka, I am the source. Baki sab population unse hui hai, it is simple that he is the source of everything. Brahma ji ko pitama kehte hain, lekin inko hum prapitama kehte hain. So he is source of everything. भगवान ये ब्रह्मा जी का नाम है हिरण्यगर्भ कि उनकी नाभि से हुए तो इट इज क्लियर इट्स सिंपल फॉर एटलीस्ट इसमें किसी का कोई डाउट है सो एक्सेप्टिंग कृष्णास पावर लीड्स टू सरेंडर ये कौन पढ़ेगा संस्कृत में Okay, I will read. Etam vibhutim yogam cha mamam yo vetti tatvatah so avikalpena yogena yujyate natra shamshaya. Vibhuti yoga. Bata hai na ki is chapter ka naam vibhuti yoga sanskrit. Opulence. Right? One who is factually convinced of this opulence and mystic power of mind, vibhutim yoga, mam yuveti tattvata, jo factually, with tattvata, maine kaha hai, word bhagwan, unko factually, like, hawa mein nahi hai, Krishna is great, God is great, wo to sab koi bol sakte hai, how great, how is he great, what greatness, that is important, tattvata. So, avikalpine yogena, that person is engaged in unalloyed devotional service. Avikalpena. Avikalpena means vikalp, vikalp hota hai na, vikalp ka kya matlab hai? Koi option hai. Avikalpena means koi option hai. So avikalpena yogena. Without any option. Yujyate natra sanshaya. Yujyate ka matlab engaged. Na atra. Na atra means not here, not or kahin sanshay. He will remain focused. Right? So this is important. Right? And in the purport, Prabhupada, abhi yahan par ye kaun hai, kisi ko pata hai? Ram Bhagwan hai, Lakshman hai, ye kaun hai? Tashi ji bata paye. Shabri. Shabri hai. Shabri ki kahani bataiye Arpita bhai. वो एक बहुत बड़े भक्त थे राम भगवान के एंड एवरी डे वो फल मतलब झूठा करके रखते थे चक्के रखते थे जस्ट टू मेक श्योर कि जब भगवान आए तो उन्हें ऐसा वैसा फल ना मिले उन्हें मीठे फल मिले तो एवरी डे शी यूज्ड टू डू द सेम प्रोसेस बट एक दिन भगवान आए उनके घर और उन्होंने ऑफर किया भगवान को झूठे हुए फल तो लक्ष्मण भगवान एक्चुअली बहुत नाराज हो गए थे कि भगवान को आप मतलब राम भगवान को आप ऐसे कैसे झूठे फल दे सकते हो लेकिन राम भगवान ने उसको बहुत अच्छे से ही एक्सेप्टेड बिकॉज़ इट वाज ऑल विद लव एंड डिवोशन फ्रॉम भगवान तो भगवान किस चीज के भूखे हैं प्यार के डिवोशन विधि विधान के लव एंड डिवोशन तो ये समझ में आया आपको हाँ भगवान विधि विधान के इतने भूखे नहीं है जितने प्रेम के भूखे भगवान अपने भोग जो लगाओगे प्रेम से लगाओगे अपनी पूरी श्रद्धा से अपने जितना भी अपना सामर्थ्य उससे लगाओ भगवान पाएंगे उसको इतना विधि विधान की इतना वो सब की जरूरत नहीं है भगवान प्रेम के भूखे हैं भगवान ऐश्वर्य के और विधि विधानों के वो ऑल दो हम लोगों को करना चाहिए अच्छे से अच्छा है ना वी कैनॉट बी फैनेटिक Or we cannot be,
not following the scriptures. But the main thing is we should follow his instructions, right? तो इसमें प्रभुपाद एक इंपॉर्टेंट चीज कह रहे हैं, कौन पढ़ेगा? The highest summit of spiritual perfection is knowledge of the Supreme Personality of Godhead. Unless one is firmly convinced of the different opulences of the Supreme Lord, he cannot engage in devotional services. Generally, people know that God is great, but they do not know in detail how God is great. Here are the details. If one knows factually how God is great, then naturally he becomes a surrendered soul and engages himself in the devotional services of the Lord. तो कोई मेरे से कह रहा था, या मीरा भाई कैसे भक्त हो गई? मीरा भाई को क्या पता था? वो हमारे जो ब्राह्मण है, इतने सारे वेद पढ़ लिए, ये हैं, उनको भक्त समझते हैं ये लोग तो, और सोचते हैं। तो भाई उनको भी सब कुछ पता था अच्छी तरह, उनको तत्व ज्ञान था, तत्वता जानते थे वो लोग भगवान को, राइट? तो द हाइएस्ट समिट ऑफ स्पिरिचुअल परफेक्शन इज द नॉलेज ऑफ, हम लोगों को पता होना चाहिए भगवान के बारे में हर कुछ, नहीं तो कोई भी अपन को पागल बना दे। अपने को बिल्कुल दृढ़ विश्वास होना चाहिए भगवान की शक्तियों पे, भगवान की कृपा पे, भगवान के प्रेम में। We should be fully convinced about him, how opulence, how he has different opulences, right? And generally, people think God is great, but they do not know the details of how great he is. कि वैकुंठ में, गोलोक वृंदावन में भगवान कहाँ रहते हैं, क्या करते हैं, ये वो सब चीज। So that is very important. We should know everything factually, right? And that is what Krishna is going to explain. So that is, this is the end of his first section of 10th chapter, right? So in next session, we will discuss verse from 8 to 11. Okay. I would request all of you to please read the purport carefully of these 7 verses and also of the next 4 verses. And then we will discuss. Kisi ka koi prashn? हरे कृष्णा। तो अर्पिता मैंने आपको इस बनाएंगी अब अगली बार इसकी, है ना? हाँ हाँ, फर्स्ट टू सेवेंथ श्लोकास के लिए मैं कर दूंगी। हरे कृष्णा, जय श्री कृष्ण। हरे कृष्णा, जय श्री कृष्ण। कृष्ण, जय श्री कृष्ण।